हेलो दोस्तों, आप लोग का फिर से स्वागत है एक नए मिनी ब्लॉग में। दोस्तों आज हम लोग का मल्लागुड़ी ब्रिज के आसपास में एक और पाइलिंग हो रहा है जो रास्ता के बीचों बीच हो रहा है। और इसके लिए जो है हम लोग यहाँ पे हार्ड वेरिकेशन कर दिए हैं पाइलिंग एरिया के पास, जिससे कि कोई भी मतलब ख़तरा नहीं हो पाए। और यहाँ का जो LHS और RHS जो दोनों ही रूट है डाउन और अप, इसको स्मूथ ट्रैफिकिंग के लिए हम लोग दोनों तरफ लाइटमैन का इंस्टॉलमेंट कर दिए हैं। एक बीच में फ्लैगमैन डाल दिया गया है और सभी रिक्वायरमेंट साइन बोर्ड जो है यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया गया है ताकि किसी को भी दिक्कत नहीं हो।